भाई कुछ लौंडे कहते हैं यूएमपी एंड वुड पीकर भाई अच्छी गन नहीं है, तो आज मैंने कुछ क्लिप दिखाना चाहता हूँ, इसे ध्यान से देखना। यहाँ मैं जैसे ही यहाँ तो मुझे बंदा दिखता है और इसको मैं चटका देता हूँ। फिर आगे जाने के बाद एक और बंदा मिलता है, इसे भी चटकाने के बाद मैं यहाँ पे आता हूँ तो यार मुझ पर ड्यू रश कर देती है, तो मैं पहले इसको चटकाता हूँ और फिर खुद भाग जाता हूँ कहीं मैं चटक ना जाऊँ। उसके बाद थोड़ी दूर जाके मैं इसे डैमेज देता हूँ, फिर इसको नॉक करके यहाँ से इसे भी नॉक कर देता हूँ। तो यहाँ पे आके मैं फिर एक बंदे को नॉक करके और यहाँ पे एक बहुत खतरनाक सा हेड मारता हूँ। अब यहाँ पे मैं इसको एक और बार बंदा सा हेड मारकर अब यहाँ आती है 1v2 की सिचुएशन। और भाई यहाँ पे एक बंदे भाई बहुत ज़्यादा डैमेज दे रहे थे और मैं इसे हेड मार देता हूँ, फिर इसे मार देता हूँ। तो भाई अब कोई मत कहना यूएमपी वुड पीकर बेकार है। एंड लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना।